मिलिए तोतों की अद्भुत दुनिया से, जहां 350 से अधिक प्रजातियां हैं। अफ्रीकन ग्रे अपनी बुद्धिमानी और नकल करने की क्षमता के लिए जाने जाते हैं। अमेजन तोते रंग बिरंगे और चंचल दक्षिण अमेरिका के मूल निवासी हैं। विशेष रूप से अफ्रीकन ग्रे और अमेजन तोते मानव भाषा और ध्वनियों की नकल करने की अद्भुत क्षमता रखते हैं। कॉकटेल्स कोमल और स्नेही दुनिया भर में लोकप्रिय पालतू हैं। मकाओ चमकदार और चंचल लंबी पूंछ के साथ अद्भुत होते हैं। छोटे पैराकीट्स छोटे रंग बिरंगे और सबसे सामान्य पालतू पक्षियों में से एक। टू अपनी शिखा के लिए पहचाने जाते हैं। ये स्नेही होते हैं और अक्सर सफेद या गुलाबी होते हैं।